करने का टाइम से अगर आपका पीछे वाला पहिया से आवाज़ आ रहा है तो आपको करना क्या है मैं बताऊंगा। आपको पहिया खोल के आपका बीच में देख लो ये जो नट है ना, इस नट को पूरी तरह से खोल लेना है। ड्रम को बाहर निकाल लेना है। ठीक है, जैसे जिस तरह से मैंने ड्रम को बाहर निकाला, आप देख पा रहे हैं अंदर कितना सारा डस्ट लगे हुए हैं, ड्रम के अंदर भी डस्ट लगे हुए हैं। आपको इस सूखे कपड़े से इस ब्रेक शू को अच्छी तरह से क्लीन कर ले और साथ में ब्रेक शू को अच्छी तरह से रब कर लेना है। साथ में ड्रम को भी अच्छी तरह से रब कर लेना है ताकि आपका ब्रेक जब भी लगा होगा ना तो आराम से लगे और अच्छे से लगे। वापस से इस नट को फुल टाइट कर लेना है। फुल टाइट करके नट के बीचों बीच आपको पंच करना है ताकि नट आपका लॉक हो जाए। और आप ड्रम को आप एक बार घुमा के देख ले, ड्रम सही तरह से घूम रहा है तो आपका जो ब्रेक का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा।